चलो भाई, हमारा बुलडोजर यहाँ पर चल दिया है। और भाई हम हमारा बुलडोजर जा रहा है। ओ, ये कौन है? ये तो भाई मुझे लगता है कि कोई ढोल बजाने वाला जोकर है। हाँ भाई यार, ये तो एक ढोल बजाने वाला जोकर है। तो चलो चलो चलो, इसको घेर देते हैं। ओ नो नो नो। तो चलो चलो चलो, इसको साइड में से रास्ते में से हटा देते हैं। ओ भाई, इसको तो हम धक्का मार के साइड पे हटा देते हैं और चलते हैं आगे की तरफ। ओ भाई, ये क्या है? ये तो मुझे लगता है कि एक बस है भाई। अरे हाँ भाई, ये तो एक मुझे बस ही लगती है। तो चलो चलो चलो, इसको हम धक्का मार के गिरा देते हैं। तो चलो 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 चलो, इसको ऐसे ऐसे धक्का मार के भाई साइड में कर देते हैं हम। हाँ हाँ हाँ। तो चलो भाई, अब हमारे बुलडोजर, चलो चलो चलो, अब हम कहाँ पर आ गए हैं? तो देखो भाई, ओ ये क्या है यार? ये तो एक तोप है। तो चलो भाई, इस तोप से हम सामना करते हैं। चलो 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 भाई, अब देखो किस तरीके से। ओ यार, ये तोप तो हार मानने का नाम नहीं ले रही। कैसे होगा यार? इनके बीच में तो लड़ाई हो रही है बहुत ज्यादा। तो चलो भाई, चलो चलो चलो। यार, ये तो हार मानने का नाम नहीं ले रही। तो कैसे करना होगा? तो चलो हम पीछे से जाकर ट्राई करते हैं। अरे अरे, ये क्या यार? ये तो भाग रही है भाई। अब हम इसको कैसे हराएंगे? चलो हम एक काम करते हैं, इसको ऐसे करते हैं, इसको ऐसे, शायद क्या पता अब हरा दे। ओ नो नो। ओ भाई, हमने तो उसको हरा दिया है। ओ भाई साहब, चलो चलो चलो। अरे यार, ये कौन सा खिलौना है अब इतना बड़ा? तो चलो भाई, अब हम इसको कैसे हरा सकते हैं? भाई, हमारा बुलडोजर तो इसके सामने बहुत छोटा है। ये तो कोई बहुत बड़ा जानवर है, हम इसको कैसे हराएंगे? तो चलो हम भाई इसको ऊपर को उठा लेते हैं। क्या पता कुछ बात बन जाए। ठीक है, तो चलो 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 चलो। ओ भाई, ये तो हार मानने का नाम नहीं ले रहा। ओ नो। तो भाई, अब हम कैसे करेंगे? हम हार नहीं सकते हैं। तो चलो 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 चलो। ओ भाई साहब, हमने इसको भगा दिया है, यानी कि हमने इसको गिरा दिया है। तो चलो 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 चलो। ओ भाई साहब, अब हमारा बुलडोजर जीत चुका है, तो कॉन्ग्रेचुलेशन।